अगर ये बैटरी आपके घर पर भी है तो इसको फेंकना मत, क्योंकि ये दोबारा से रीस्टार्ट हो जाती है। देखिए दोस्तों किस प्रकार से ये रीस्टार्ट हो जाती है। अगर फुल डिस्चार्ज है, दोनों तरफ फुल डाउन है, तो आपको कुछ नहीं करना है दोस्तों। इसका क्या होता है, फुल तरीके से पानी सूख जाता है। इसका यहाँ पे ये ढक्कन लगा हुआ आता है, काफ़ी तेज़ ताकत लगा के ये चिपका हुआ होता है। बस इसको खोल देना है। इसको खोलने के बाद देखो दोस्तों, इसमें ये दो छेद होते हैं जो कि इसमें पानी ख़त्म हो जाता है, पानी डलता है। इसका फुल तरीके से पानी ख़त्म हो गया तो मैंने इसमें पानी डालकर दोबारा रख दिया है। देखो दोस्तों, दोनों का एक चीज़ साइज़ का होता है। आप इसमें पानी डाल दोगे फिर से ये कंप्लीट चालू हो जाएगी।